सिंह गुर्जर न्यूज रिपोर्टर पहुंच। तेज हवाओं के साथ हुई बारिश, छटपुट ओले भी गिरे। आज का मौसम पहुंच का नज़ारा ही कुछ अलग देखने को मिला। आप देख सकते हैं कैसे बादल छाए हुए हैं। आपको फसलों का पराली भी दिखाई दे रही होगी। आप देख सकते हैं नज़ारा। तेज हवाओं का रुख, मौसम ने लिया करवाट। कैसे बादल छाए हुए हैं। मार्केट समाज से अपनी सिंह गुर्जर न्यूज रिपोर्टर पहुंच।